मैं हूं सुमित गिल और आज आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं मैं इंडियन पॉलिटी का एक जो नया कोर्स लेकर। और भारत के जो संविधान है उसके बारे में चर्चा करेंगे हम पूरे के पूरे कोर्स में। और ये जो यूट्यूब का आपका चैनल रहेगा, नॉलेज होल्ड स्पोर्ट के नाम से ये चैनल हमने क्रिएट किया है। तो आपका इंडियन पॉलिटी का पूरा जो कोर्स होगा वो अभी हम लेके आ रहे हैं इस पर। और इसके बाद हिस्ट्री के बाद ज्योग्राफी और साइंस के जो आपके कोर्सेज रहेंगे बैक टू बैक, हम जल्दी ही वो भी आपके सामने अभी लेके आ रहे हैं। और अगर हम बात करें इंडियन पॉलिटी की, एग्ज़ाम में इसका क्या वेटेज रहेगा, तो ये डिपेंड करेगा कि कौन सा एग्ज़ाम आप अटेम्प्ट करने जा रहे हो। क्योंकि एक हरियाणा क्लर्क पोस्ट से लेकर यूपीएससी तक जो इंडियन पॉलिटी का बहुत बड़ा रोल रहेगा। और जितने बड़े एग्जाम्स होते जाएंगे इंडियन पॉलिटी का वेटेज उतना ही बढ़ता जाएगा। तो बहुत इम्पोर्टेंट कोर्स रहेगा आप लोगों के लिए। और भारत के संविधान से हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। और जो आज का लेक्चर हमारा रहेगा वो कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक्स जो रहेंगे, डेफिनेशन क्या रहेगी, कॉन्स्टिट्यूशन कितने प्रकार का है, सिर्फ उसके बारे में हमें बात करनी है। क्या इसकी सिग्निफिकेंस है, इसका महत्व क्या रहेगा, सिर्फ इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। और ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं रहेगा हमारा, 15 से 20 मिनट इसकी ड्यूरेशन रखी है। एक एक टॉपिक वाइज हम इसको स्टेप बाय स्टेप जो आपके सामने कोर्स लेके आएंगे। तो अगर हम बात करें आज के लेक्चर की, और जो टॉपिक है वो है व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन। तो हमारा जो संविधान है, यहाँ सिलेबस में तो भारत के संविधान के बारे में बताया गया है, लेकिन पहले हमें ये समझना होगा कि संविधान क्या चीज है, व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन। तो अगर बिल्कुल साफ शब्दों में एक छोटी सी बात मैं बताऊं, कोई आम आदमी आपसे पूछे कि संविधान क्या है, तो आप उसको बता सकते हो कि संविधान कानून की एक किताब है। कॉन्स्टिट्यूशन इज ए रूल बुक, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है ये। क्योंकि संविधान एक वो दस्तावेज है जिससे किसी राज्य व्यवस्था को चलाया जाता है, ऑपरेट किया जाता है। जैसे आपके फ़ोन में एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर है, वो आपके फ़ोन का ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर एंड्रॉयड करप्ट हो जाएगा, फ़ोन काम नहीं करेगा। लैपटॉप से विंडो गायब हो जाएगी तो लैपटॉप काम नहीं करेगा। इसी प्रकार जो हमारा देश है, हमारी राज्य व्यवस्था है, उसको अगर चलाना है तो संविधान की इसके लिए हमें आवश्यकता पड़ती है। तो साफ शब्दों में अगर आप किसी को समझाना चाहो तो ये कह सकते हो कि संविधान एक कानून की किताब है, कॉन्स्टिट्यूशन इज ए रूल बुक। लेकिन अगर इसकी टेक्निकल डेफिनेशन पे हम जाएंगे, उससे आगे आपको एक दो बातें समझ में आएंगी कि जो संविधान पाया गया है विश्व में, वो कॉन्स्टिट्यूशन कितने टाइप्स का होता है, कितने प्रकार का होता है। इसके लिए इसीलिए हमने थोड़ी सी इसकी एक टेक्निकल डेफिनेशन भी यहाँ लिखी हुई है। तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या चीज़ है? कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक लीगल डॉक्यूमेंट है जी, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन इज ए लीगल डॉक्यूमेंट और ए सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, यानी कि संविधान जो है एक दस्तावेज है। दस्तावेज को भी आप समझ नहीं पा रहे हो तो कह लो ये किताब है, या ये एक पूरा का पूरा सेट भी हो सकता है किताबों का। संविधान एक दस्तावेज है या दस्तावेजों का समूह है, विच कंसिस्ट सम बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ द स्टेट। और उस दस्तावेज के अंदर किसी देश को चलाने के, किसी राज्य व्यवस्था को चलाने के सामान्य सिद्धांत यानी कि बेसिक प्रिंसिपल्स लिखे हुए होते हैं। यानी कि मैं ये कह सकता हूँ आम बिल्कुल साफ शब्दों में इसको अगर हम समझे कि संविधान एक दस्तावेज है या दस्तावेजों का समूह है जिसमें किसी देश की राज्य व्यवस्था को चलाने के नियम और कानून लिखे जाते हैं, और उसी संविधान के द्वारा वो राज्य व्यवस्था चलाई जाती है। तो आपको इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात लगेगी नहीं, तो बड़ी आसान सी बात थी, ठीक है। तो ये आपकी टेक्निकल डेफिनेशन हो गई है, ठीक। और अगर हम बात करें क्या इसका महत्व रहेगा, क्या सिग्निफिकेंस रहेगा कॉन्स्टिट्यूशन का, तो इसके महत्व की अगर हम बात करें तो ये कितना महत्वपूर्ण है किसी राज्य व्यवस्था के लिए, हमारे लिए, जनता के लिए, तो उसके बारे में भी बात करते हैं। जो संविधान है ये
सरकार जो है हमारी, जो हमारा देश है, उसके विजन को आउटलाइन करता है। जैसे अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, आपको सबसे पहले प्रस्तावना या प्रियम्बल पढ़ने को मिलती है। उस प्रियम्बल से ही हमें पता चल जाता है कि हमारे संविधान का उद्देश्य क्या है। तो जो संविधान है ये हमारी सरकार के विजन का आउटलाइन हमें बताता है कि उसका विजन क्या है। और ये जो सरकार यहाँ बनाई जा रही है, ये भारत की जनता के द्वारा बनाई गई है या नहीं बनाई गई है, ये देश लोकतांत्रिक होगा, गणतांत्रिक होगा, ये सारी बातें हमें संविधान से ही पता चलती हैं। और ये संविधान ही है जो संविधानवाद का जो जो आपका विचार है, आइडिया ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, ये संविधानवाद का जो विचार आया है यहाँ, ये इसका क्या महत्व रहेगा, ये क्यों आया है? तो ये आया है आप लोगों का जो फ्रीडम है, जो लिबर्टी है, उसको इंश्योर करता है। ये जनता को स्वतंत्रताएं दी गई हैं, आपकी लिबर्टी है, आप कुछ भी पहन सकते हो, कोई भी गाड़ी खरीद सकते हो, बेच सकते हो, कहीं भी घूम सकते हो, ये आपकी लिबर्टी है। तो संविधान ने ये आज़ादी आपको दी है, इस चीज़ को सिक्योर कर रहा है, इंश्योर कर रहा है कि भाई जो जनता है उसको ये सारी चीज़ें मिले, जनता को सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल तीनों प्रकार का न्याय मिले, आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक न्याय संविधान ने आपको दिया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है हमारे लिए, ठीक है। तो ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन था। बेसिकली हम ये भी कह सकते हैं कि जो संविधान है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वो फंडामेंटल लॉ होता है एक देश का, किसी भी कंट्री का फंडामेंटल लॉ ही कहलाता है उस देश का संविधान। आधारभूत कानून है भाई, इसके बिना देश नहीं चल सकता। इसीलिए मैंने बताया कि जैसे फ़ोन में एंड्रॉयड होता है, ऐसे ही देश को चलाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक संविधान की। तो आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे जो संविधान है वो कितने प्रकार का पाया जाता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, जो कंट्रीज हैं उनमें। तो वर्ल्ड में संविधान दो प्रकार का देखने को मिलता है। या तो वो रिटन होगा, अगर किसी देश में रिटन नहीं है तो वो अनरिटन होगा। तो लिखित और अलिखित दो प्रकार का संविधान पाया जाता है। अब इन दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस हैं, क्या क्या इनके फीचर्स हैं, उनके बारे में हमें बातचीत करनी है। लिखित के संविधान से हम शुरुआत करने जा रहे हैं इस चीज़ की। अगर हम बात करें रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की कि ये है क्या, क्या चीज़ है, किस संविधान को हम लिखित का संविधान मानते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ऐसा है जो लिखित का संविधान है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और मोस्टली कंट्रीज जो हैं उन्होंने रिटन कॉन्स्टिट्यूशन को ही अडॉप्ट किया है। अनरिटन तो बड़े 3-4 देश हैं जो इम्पोर्टेंट हैं जहाँ पे अलिखित का संविधान आपका पाया जाता है। तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ, और उसके फीचर्स के बारे में भी हमें पढ़ना है। तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली होता क्या है, इसके बारे में हमें बात करनी है। किस संविधान को लिखित का संविधान माना जाएगा? तो जो हमने डेफिनेशन ऊपर पढ़ी थी, मैं एक बार उसी डेफिनेशन पे आपको दोबारा से लेके जाऊंगा। इस डेफिनेशन में कहा है कि संविधान एक लीगल डॉक्यूमेंट है, आपका लीगल, ठीक है। और फिर मैंने कहा ये जरूरी नहीं कि ये एक ही डॉक्यूमेंट हो, ये पूरा सेट भी हो सकता है डॉक्यूमेंट्स का। तो अब आपसे कोई पूछे कि लिखित का संविधान क्या होता है, तो आपको एक ही बात बतानी है कि जिस संविधान में नियम कानून केवल एक ही दस्तावेज में लिखे गए हों, यानी कि जिस संविधान के सभी नियम कानून केवल एक ही किताब में लिखे गए हैं, तो हम कह देंगे कि ये लिखित का संविधान है, ये रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। और कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है इसमें, क्योंकि उस संविधान के सभी नियम कानून केवल एक ही किताब में लिखे गए हैं, इसीलिए उसको रिटन कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया है। तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में आपको केवल एक ही किताब मिलेगी, सिंगल डॉक्यूमेंट मिलेगा, तो इसको इसीलिए लिखित संविधान कह दिया गया है। और इस लिखित संविधान की जो पहल हुई है वो यूएसए के द्वारा की गई है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि लिखित के संविधान की परंपरा आरंभ हुई है आपके यूएसए से। और
आप लिखित के संविधान को देखोगे, जिन जिन देशों में ये संविधान है, ये बड़ा जल्दी तैयार किया जाता है। इसको तैयार होने में 5-10 साल मैक्सिमम लगते हैं। इस इतने टाइम पीरियड में लोग इसको तैयार कर देते हैं। तो लिखित का संविधान कैसे आया, इसको हम समझेंगे। देखो, जिस देश में क्रांति के बाद लोगों के हाथ में सत्ता आई है, आज़ादी मिली है, वहाँ पे आपको लिखित का संविधान देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया की बात करूँ, 1947 में हम जो है आज शोरन हुए थे, संप्रभु संपन्न हुए, आज़ाद हुए, तो पूरी पावर जनता के हाथ में थी। अब हर प्रत्येक व्यक्ति से पूछ के तो देश चला नहीं सकते हैं हम, तो इसीलिए अब हमने क्या किया, एक सभा का गठन किया और उन्होंने बैठ के जो है जनता के प्रतिनिधि वहाँ उस सभा में बैठे, जनता के द्वारा चुने गए लोग थे, जनता के ब्याह पे काम किया उन्होंने और बैठ के एक संविधान लिख डाला, एक दस्तावेज तैयार कर दिया जिसमें भारत को चलाने के नियम कानून लिखे गए थे, और वो हमने जो है लागू कर दिया 26 जनवरी 1950 को। तो हमने कह दिया जी ये भारत का संविधान है। तो कहने का मतलब क्या है, क्रांति के बाद जब लोगों के हाथ में सत्ता आती है तो वहाँ पे लिखित के संविधान पाए जाते हैं। तो 1776 में अमेरिका में भी ऐसा ही हुआ था। तो अमेरिका को क्रांति, जो है अमेरिका क्रांति हुई, आज़ादी मिली उन लोगों को। जॉर्ज वाशिंगटन डीसी जो है वहाँ पे नेतृत्व कर रहे थे क्रांति का, और वो पहले प्रधानमंत्री भी बने अमेरिका के। तो जब यूएसए के जो प्रोविंसेस थे, वो 13 प्रोविंसेस हुआ करते उस टाइम पे, 13 प्रांत थे, 13 राज्य थे, कुछ भी कह सकते हो। तो जब जैसे ही आज़ादी मिली तो वहाँ 13 के 13 प्रांतों के जो प्रधान थे, अध्यक्ष थे, सब ने मीटिंग की, और उस मीटिंग में ये फैसला लिया गया कि भी देखो, जो अब इतना लंबा टाइम रह चुका है और हम अधीन रहे जो है अंग्रेजों के, तो क्यों ना हम एक हो जाएं। अगर अब भी हम नहीं समझे, अलग अलग रहे आज भी, तो कल को फिर पुर्तगाली आएंगे, फिर फ्रांसीसी आएंगे, फिर कोई और आएगा, हम फिर से गुलाम हो जाएंगे किसी न किसी के। तो उन लोगों ने क्या किया, उस दिन एक एग्रीमेंट कर लिया, एक समझौता कर लिया कि आज से 13 के 13 हमारे प्रांत यूनाइट होके रहेंगे। और उस दिन जो एग्रीमेंट हुआ था, उस एग्रीमेंट से जिस फेडरेशन का जन्म हुआ है, उस फेडरेशन का ही नाम है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो अमेरिका आपका पहला देश बना संविधान लिखने वाला। तो जब भी क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व में लिखित का संविधान सबसे पहले कहाँ आया, तो यूएसए वाज द फर्स्ट कंट्री टू स्टार्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, तो ये अमेरिका का संविधान है। हाँ, इससे एक प्रश्न और बन सकता है आपका कि जो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन है, जितने भी लिखित के संविधान यहाँ हैं, उन लिखित के सभी संविधानों में सबसे छोटा संविधान जो है वो भी अमेरिका का है। शॉर्टेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन, शॉर्टेस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन इन द वर्ल्ड इज अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन। तो अमेरिका का संविधान विश्व में लिखित का सबसे छोटा संविधान माना गया है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इन लिखित के संविधान के बारे में हमने बात की कि ये कैसे यहाँ पे जो है इसका निर्माण हुआ। तो अमेरिका पहला देश बन गया है इसको लागू करने वाला। अगर हम अब बात करें अलिखित के संविधान की, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन आपका जो है, तो अलिखित संविधान जिसकी शुरुआत कहते हैं ब्रिटेन के द्वारा की गई है। तो ब्रिटेन के द्वारा अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन की शुरुआत हुई है यहाँ। तो पहले हम समझेंगे कि ये क्या है, अलिखित का संविधान किसे कहते हैं। ये देखो, लिखित के संविधान में हमने कहा कि संविधान की एक किताब है, केवल एक ही दस्तावेज है, लेकिन अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ा सा डिफरेंस है। वो डिफरेंस ये है, ऐसा नहीं है कि ये अलिखित का जो संविधान है, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो है, वो लिखा ही ना गया हो। यानी कि लिखित और मौखिक नहीं होते, लिखित और अलिखित होता है संविधान। मौखिक हो गया तो मतलब वो याद करने वाली बात होगी ना, कौन याद रखेगा ऐसे। तो अलिखित का मतलब ये नहीं है बिल्कुल भी कि वो लिखा नहीं गया है, लिखा गया है। लेकिन अलिखित के संविधान में
जो नियम कानून लिखे गए हैं वो एक से अधिक किताबों में लिखे गए हैं, यानी कि एक से अधिक दस्तावेजों में वो पाए जाते हैं। इसीलिए इस प्रकार के संविधान को हमने नाम दिया है अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि अलिखित संविधान। तो जिस संविधान में कानून या नियम जो है वो एक से अधिक किताबों में लिखे गए हों तो वो अलिखित संविधान आपका माना गया है। तो इसकी शुरुआत ब्रिटेन से हुई है। आप लोगों को ये समझना है कि जो अलिखित संविधान है वो कभी भी कंप्लीट नहीं होता है, वो कभी भी पूर्ण नहीं हो सकता। लिखित में तो एक बार लिख दिया है, बाद में उसमें अमेंडमेंट्स करते रहेंगे, बात करते हैं इस बारे में भी, ठीक है। तो अलिखित का जो संविधान है ये कभी भी कंप्लीट नहीं होता। ये इसके विकास की जो जो प्रक्रिया है वो बड़ी धीमी रही है, ये बड़ा धीरे धीरे जो है विकसित होता है। अगर हम एग्जाम्पल ले ब्रिटेन का, जिसने विश्व में संविधान की प्रक्रिया आरंभ की है, यहाँ से अब हिस्टोरिक थोड़ी सी बातें करेंगे हम इसको लेके। जो ब्रिटेन का संविधान स्टार्ट हुआ है वो मैग्ना कार्टा से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। ये मैग्ना कार्टा क्या चीज है इसके बारे में भी बात करते हैं हम। तो मैग्ना कार्टा क्या चीज है बेसिकली, मैग्ना कार्टा समझो इसको। जो मैग्ना कार्टा है ये विश्व का पहला संविधान माना गया भाई। इंग्लैंड में क्या हुआ था, 1215 में किंग जॉन हुआ करते थे, एक राजा था जिसका नाम था जॉन। उसने टैक्स कलेक्ट करने के लिए क्या किया, लोगों पे अत्याचार किए, जबरदस्ती टैक्स वसूला, घरों में आग लगा दी, प्रॉपर्टी सीज कर ली। तो कहते हैं जनता उनके अगेंस्ट हो गई थी और उसी राजा के खिलाफ राजा के ही लोग विद्रोह पे उतर आए थे। तब उस राजा ने उन सरदारों से बात की जो जनता के प्रतिनिधि थे, एक मीटिंग बुलाई गई और उन्होंने कहा भाई तुम विद्रोह क्यों कर रहे हो ऐसा। तो उन्होंने कहा कि आपने ये जो काम किया है ये आप इसके विद्रोह के ही लायक हो। तो तब राजा जॉन ने कहा था कि भाई आगे से ऐसा नहीं होगा। तो जनता ने कहा कि इस बात की क्या गारंटी है कि ऐसा नहीं होगा, या तो कोई कानून बना हुआ आप तब हम मानेंगे, ऐसे नहीं मान सकते बिल्कुल भी। तो अब वो जनता को आश्वासन देने के लिए अपने दरबार में उसने एक चार्टर पारित किया और चार्टर पारित करके जनता को कुछ अधिकार दे दिए, जैसे किसी के प्रॉपर्टी सीज नहीं किया जाएगी, बेवजह किसी को पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। तो इस प्रकार के जो है ये इन्होंने जब नियम बना दिए। तो एक प्रकार से उस चार्टर के अंदर क्या चीज़ थी, कुछ राइट्स दिए गए हैं ब्रिटेन की जनता को। तो ब्रिटेन के लोग पहले लोग हैं विश्व में जिन्होंने जो है कुछ आप फंडामेंटल राइट कह सकते हो या कुछ जो अधिकार उनको मिले हैं। और ये देखो विश्व में मानव इतिहास के अंदर ये बहुत बड़ी घटना घटी है। मैग्ना कार्टा कोई छोटी चीज़ नहीं है, ये मानव इतिहास की बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है कि स्टेट और सोसाइटी के बीच बातचीत हो रही है, यानी कि सरकार और जनता के बीच कोई एग्रीमेंट हुआ है पहली बार। और वो एग्रीमेंट ये हुआ है कि जनता के पास भी अधिकार हैं, उनको राइट टू लिव है, जीवन जीने का अधिकार है। तो मैग्ना कार्टा ही वो दस्तावेज है जिसने ये अधिकार इनको दिए हैं। तो मैग्ना कार्टा अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण घटना घटी है। अब मैग्ना कार्टा क्या चीज़ है, ये जो चार्टर यहाँ पारित हुआ है, ये चार्टर जो पारित किया गया है यहाँ, ये चार्टर का नाम ही मैग्ना कार्टा था। यानी कि जिस दस्तावेज के द्वारा उस ब्रिटेन की जनता को अधिकार प्राप्त हुए हैं उस दस्तावेज को मैग्ना कार्टा नाम दिया गया है। तो अब ब्रिटेन वाले जो लोग हैं उन्होंने कह दिया कि जी ये जो मैग्ना कार्टा है, ये मैग्ना कार्टा दुनिया का सबसे पहला संविधान है। दिस इज द
फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल डॉक्यूमेंट इन द वर्ल्ड, यानी कि विश्व का पहला संवैधानिक दस्तावेज मैग्ना कार्टा है। अब क्योंकि पूरी पूरी ज्योग्राफी और हिस्ट्री ब्रिटिशर्स के द्वारा ही प्रभावित है, तो वो लोग क्लेम करते हैं कि जी मैग्ना कार्टा ही विश्व में पहला संविधान है और जिसकी शुरुआत ब्रिटेन से हुई है। तो आपके एग्जाम में बच्चों प्रश्न अब पूछेगा कि विश्व में सबसे प्राचीन संविधान किसका है, तो उसी का आंसर आपका रहेगा ब्रिटेन। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन इज द ओल्डेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन इन द वर्ल्ड। ठीक है, तो मैग्ना कार्टा आप करेगा। और एक बात और हमेशा ध्यान रखनी है, मैग्ना कार्टा शब्द को जो है मोस्ट इंपोर्टेंट वर्ड की जगह पे यूज करने लग गए हैं लोग। जैसे आपके एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाता है कि भारत के संविधान का मैग्ना कार्टा क्या है, जिसका आंसर रहेगा भाग नंबर 3, यानी कि आपके मौलिक अधिकार। तो भारत के संविधान का मैग्ना कार्टा से मतलब है वो ये पूछना चाह रहा है भारत के संविधान के अंदर सबसे महत्वपूर्ण पार्ट क्या है, वो आपका भाग नंबर 3 है। ऐसे ही हिस्ट्री में जब जाओगे तो एक प्रश्न पूछ लिया मराठों का मैग्ना कार्टा क्या है, यानी कि वो ये पूछना चाह रहा है मराठों के इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या है, वो दिल्ली की संधि थी जो फर्रुखसियर के टाइम पे हुई थी सैयद अली बंधुओं और बालाजी विश्वनाथ के बीच। उसी संधि को लेकर जब फर्रुखसियर एग्री नहीं हुआ था तो फर्रुखसियर की हत्या भी करवाई थी सैयद अली बंधुओं ने। तो बस मैग्ना कार्टा के बारे में आपको याद रखना है कि ये क्या चीज़ रहेगी, क्योंकि हर जगह मैग्ना कार्टा के बारे में विस्तृत जानकारी आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, तो ये रिटन और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन आपका है। इसके फीचर्स की अगर हम बात करें तो जो लिखित का संविधान है उसका रिजिड नेचर रहता है। इसकी जो प्रकृति है, जो इसका नेचर है वो रिजिड है, कठोर इसको कह सकते हो कि लिखित का संविधान कठोर होता है। लेकिन ये ध्यान रखना है, कठोर का मतलब ये नहीं है कि जो संविधान है वो स्टैटिक है। स्टैटिक का मतलब होगा स्थिर, कि लिखित का जो संविधान है या कोई भी संविधान एक बार लिख दिया तो उसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता। देखो हमारी सोसाइटी के अंदर भी कई प्रकार की अवस्था आती हैं, जैसे सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अवस्थाओं की जो चुनौतियां हैं ये टाइम टू टाइम हमारी सोसाइटी में चेंज होती रहती हैं। 1950 में जो संविधान भारत का लागू किया गया है, ऐसा नहीं है कि वो जो सारे प्रोविजन उस टाइम पे सही लग रहे थे आज वो सारे सही हो। टाइम टू टाइम हमने अपने संविधान को अपडेट किया है, उसको अमेंड किया है, उसमें बदलाव किया है। तो जब भी प्रश्न पूछा जाए इज द कॉन्स्टिट्यूशन स्टैटिक, तो आंसर रहेगा नो, इट इज नॉट स्टैटिक, वी कैन अमेंड आवर कॉन्स्टिट्यूशन। संविधान को संशोधित किया जा सकता है और ये स्थिर नहीं है। लेकिन जो लिखित का संविधान है वो रिजिड नेचर का होता है। बच्चों ये ध्यान रखना है, रिजिड नेचर का मतलब इसमें बदलाव तो किया जा सकता है लेकिन जो अमेंडमेंट प्रोसेस है दैट इज वेरी टिपिकल, वो बड़ी मुश्किल प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। जैसे हमने देखो बात करें जीएसटी की, अटल बिहारी के टाइम पे जीएसटी का मुद्दा उठा था, 2017 में हम इसको लागू कर पाए, 17 साल लग गए इसको अमेंड करने में। तो बड़ा कठोर प्रोसेस होता है संविधान में संशोधन करने का, ये ध्यान रखना था। और भारत के संविधान में तो जो स्पेशल मेजोरिटी के द्वारा ये चेंज किए जा सकते हैं और इतनी बड़ी बहुमत किसी भी एक सिंगल पार्टी की आती नहीं है, तो अपोजिशन पार्टी को भी कॉन्फिडेंस में लेना पड़ता है। तो लिखित का संविधान जो है ऐसा कहते हैं कि वो रिजिड होता है। हालांकि भारत का जो संविधान है वो रिजिड भी है और थोड़ी सी उसमें कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसी भी हैं जो फ्लेक्सिबल हैं, लचीलापन भी है। तो कोजी जो फेडरल अपना नेचर है अपने संविधान का, ये आके बात करेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। लेकिन अगर हम बात करें अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन की, दैट इज़ वेरी फ्लेक्सिबल, बहुत लचीला है ये। तो जिसकी सरकार है वो अपने हिसाब से इसको अमेंड कर सकती है, बदल कर सकती है। और ख़ास बात ये है यहाँ पे ऑर्डिनरी लॉज होते हैं, वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में भी हो सकते हैं, लेकिन मेन क्या है कि लिखित के संविधान में कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज यहाँ पाए जाते हैं। तो ये फर्क है दोनों में थोड़ा सा। जो अलिखित जो संविधान है, अनरिटन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फ्लेक्सिबल रहेगा और रिटन कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड रहेगा, कठोर रहेगा। और अलिखित का संविधान क्योंकि चेंज करना बड़ा आसान है इसीलिए कहते हैं जी ये तो बड़ा फ्लेक्सिबल सा है। और ये हमेशा ध्यान रखनी है क्योंकि संविधान लिखित रूप में नहीं है, तो
जब भी पूछा जाए कि अलिखित का जो संविधान होगा यहाँ पे कौन सुप्रीम होगा, तो जिन देशों में अलिखित का संविधान है वहाँ पे पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी होती है, पार्लियामेंट जो है वो सबसे ऊपर होती है। लेकिन अगर हम बात करें जो लिखित के संविधान हैं, लिखित के संविधानों की बात की जाए तो वहाँ पे सुपरमेसी होती है आपके संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन की। अगर हम इंडिया की बात करें, क्योंकि बिकॉज वी हैव रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज वाई कॉन्स्टिट्यूशन इज सुप्रीम इन इंडिया, नथिंग इज अबव देन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। भारत के संविधान से ऊपर कुछ है ही नहीं हमारे देश में, ये ध्यान रखना है। जब भी प्रश्न पूछा जाता है, हालांकि बच्चे गलती कर देते हैं, कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के संविधान जो कि भारत में सबसे ऊपर क्या है, ऑप्शन में मिलेंगे प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट, कॉन्स्टिट्यूशन, प्राइम मिनिस्टर। बच्चे पार्लियामेंट पे निशान लगाएंगे, वो ये सोचते हैं कि पार्लियामेंट के पास पूरी पावर है इसको संशोधित करने की। लेकिन बच्चों ये ध्यान रखना है, आपका जो संविधान पार्लियामेंट के द्वारा संशोधित किया जा रहा है, वो शक्ति जो है पार्लियामेंट की, वो खुद संविधान ने ही पार्लियामेंट को दी है। तो इसीलिए जब भी प्रश्न पूछा जाए कि व्हाट इज सुप्रीम इन इंडिया, तो वो रहेगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। तो आपका ये आपका फीचर रहेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। तो अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की अगर हम बात करें, उस पर नेक्स्ट लेक्चर हम आगे चल के अभी बनाने वाले हैं। तो काफ़ी लंबा लेक्चर हो गया है, एक्सप्लेन करते करते बातों में खो गए हैं। तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक था। आगे अभी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो फ्रेमवर्क है उसके ऊपर अब नेक्स्ट टॉपिक जो रहेगा हमारा, वही लेक्चर हम तैयार करने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ जो लेक्चर है आज का सेटिस्फाई हुए होंगे आप। और फिर भी अगर कुछ आपको कमी लगे या कुछ आप अपनी तरफ से सजेशन देना चाहो, वीडियो क्वालिटी यानी कि माइक्स में कोई प्रॉब्लम हो, सही से आवाज़ नहीं आ रही है, तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो। और हमारा जो यूट्यूब चैनल रहेगा वो रहेगा नॉलेज हॉटस्पॉट, नॉलेज हॉटस्पॉट। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। पूरा कोर्स जो हम इस पर लेके आ रहे हैं अभी धीरे धीरे। अभी बायो का आपका जो लेक्चर रहेगा वो भी अभी जल्दी कोर्स हम स्टार्ट करने वाले हैं। प्रियंका मैम आपको वो पार्ट डील करने वाली हैं। तो अगर चलो बस इतना ही करते हैं बच्चों, आज ड्यूरेशन काफ़ी लंबी हो जाएगी लेक्चर की, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है। और आप FB और इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो मुझे, वहाँ से भी मैं लिंक सेंड करता रहूँगा। तो सुमित गिल के नाम से आप प्राप्त कर सकते हैं मुझे फेसबुक पे, ठीक है। और इंस्टा पे भी इसी नाम से अवेलेबल हूँ, सुमित गिल इंस्टा भी कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू।